मैं गाड़ी बर्थडे हूँ और आज हम सीखने वाले हैं पेपर। सो आप इससे पहले एक पेन पेपर लीजिए और फिर इसको इस तरह से फोल्ड कीजिए। इसके करने के बाद आपको पेपर मोड़ के इसको ऐसे एरोप्लेन जैसे करना है और एक लेयर इधर से ये वाली लेयर छोड़ देनी है और एक लेयर सामने करनी है और एक लेयर पीछे। और फिर ये जो आपको कॉर्नर्स दिख रहे हैं इसको ऐसे टक करना है इनके अंदर। ये होने के बाद इसके पिछले साइड में देखना है और इसके पिछले साइड को मोड़ना है। और ये मोड़ना होने के बाद फिर आपको इसको ऐसे करना है और इसको ऐसे करना है। ये होने के बाद आपको इसको ऐसे करना है और ऐसे करना है और ये बन गई हमारी सिंपल सी पेपर बोट। ये था हमारा आज का वीडियो गाइस।